ये रहा डायफेनथ्यूरॉन 50% जो कि सिजेंटा के पेगासस में आता है। और उसके बाद एक और ही रहा पेगासस, यानी कि ये सोंकू के नाम से आता है इसमें, डायफेनथ्यूरॉन 50%। और ये रहा हमारा टेबुकानाजोल 25.9% EC, जो कि बायर का फालिकुर आता है इसी नाम से। ये रहा हमारी दवाइयों का बिल। ये कुछ इस तरह का, ये टोटल है 8,172 रुपये का। हालांकि इस पर प्राइसिंग काफ़ी सस्ती मिल जाती है।